कोचामन, मेड़ता, कुचेरा, भोपालगढ़ से लेकर ओसिया, जोधपुर, पाली, सोजत, वाइद, देवगढ़ से लेकर राजसमंद के जो आसपास के क्षेत्र है, यहाँ पर भी तेज हवा का प्रभाव और बादल जरूर देखने को मिलेंगे। बाकी यहाँ बूंदाबांदी या बारिश की संभावना नहीं रहेगी। अब बात कर लेते हैं पश्चिमी राजस्थान के जैसलमेर, बाड़मेर के इलाके, फरौदी के आसपास के क्षेत्र यानी तनोट माता, रामगढ़, बल्ला, मोहनगढ़, जैसलमेर, मिजलाजार, शिव, उंडो, बाड़मेर, गड़ा रोड, धोरीमीना, बाकासर, सांचौर, भीनमाल, सराना, बालोतरा, जालोर,